तो राम राम मेरे दिल से भाई, तो लोग फाइनली आज के टूर्नामेंट में हो चुके हैं एंट्री अपने किंग कोबरा की। भाइयों सच में आज दिल ही टूट गया। सच में हमारे रोहित भाई की किस्मत बिल्कुल भी साथ नहीं। तो सारे भाइयों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और पूरा वीडियो देखना। आप लोगों को सब कुछ पता चल जाएगा कि आखिरकार हुआ क्या है। उससे पहले जो भी भाई चैनल पर नए वो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अब सारे भाई मेरी कमेंट्री एंजॉय करो। तो भाइयों फाइनली अपना किंग कोबरा आ चुका है टूर्नामेंट के मैदान विच और हमारे रोहित भाई ट्रैक्टर के साइड में बैठे हैं, ठीक है, मरघाट के ऊपर। और मेन कोई और ट्रैक्टर चला रहा है। अभी ट्रैक्टर जा रहा है ट्रैक पे। तो मेरे भाई वीडियो में ऐसे ही बने रहियो, वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दियो और कमेंट में फुल सपोर्ट रोहित भाई जरूर लिखना भाई। तो भाई ट्रैक्टर आ चुका है अपना मैदान के बीच और रोहित भाई बैठे ट्रैक्टर पे एंड बाकी अपनी पूरी जो टोटल ग्रुप है वो साइड में, ठीक है, साइड में खड़ा है और ट्रैक्टर लगाया जा रहा है ट्रैक पे। और जल्द ही हमारे रोहित भाई के ट्रैक्टर का मुकाबला स्टार्ट होने वाला है। तो सारे भाई नीचे कमेंट में फुल सपोर्ट लिख देना, ठीक है, पहले ही बता रहा हूँ मैं। तो भाई अब नीचे उतर रहे दोनों भाई, हमारे रोहित भाई और साथ में ये जो भाई है जिसने हमारे निशु भाई को शायद स्वराज दिलाया था, वही भाई है साथ में, ठीक है। रोहित भाई ट्रैक्टर पे बैठ चुके हैं भाइयों एंड जल्द ही स्टार्ट होने वाला है खतरनाक ट्रॉली टोचन मुकाबला, आई मीन ट्रॉली खींच मुकाबला। और किंग कोबरा पूरी तरह से तैयार है मेरे वीरो। देखते हैं आगे क्या क्या होता है। पहले तो पता नहीं इसकी हवा अपने आप निकल गई या फिर किसी हेटर्स ने निकाल दी, पर इसके टायरों की हवा निकाल दी गई थी। अब क्या हुआ था वो तो नहीं पता, पर निकाल दी गई थी ये पता है भाई, ठीक है। भाई अपने रोहित भाई ट्रैक्टर पे बैठ चुके हैं और जल्द ही मुकाबला स्टार्ट होने वाला है मेरे वीरो, जल्द ही स्टार्ट होने वाला है। ये हमारे रोहित भाई को बोला गया ट्रैक्टर आगे लेने के, तो भाई रोहित भाई ने आगे ले लिया है। और रोहित भाई सम्मान के लिए रोहित भाई नीचे उतर चुके हैं। अब रोहित भाई का किया जा रहा है सम्मान पूरी टीम का। और हाँ, आज भाई लोग अगर निशु भाई जिंदा होते ना तो निशु भाई इतना ज्यादा खुश होते कि उनका छोटा वीर इतना ज्यादा मतलब उनका नाम रोशन कर रहा, ठीक है। इतना हमारे रोहित भाई को नॉलेज भी नहीं है मतलब ट्रॉली वगैरह मुकाबला का, फिर भी हमारे रोहित भाई आ रहे हैं, वो बहुत बड़ी बात है भाई, ठीक है। सारे भाई नीचे सपोर्ट फुल सपोर्ट जरूर लिखना और भाई का, ठीक है। भाई का दिल ना टूटना चाहिए भाई, फुल सपोर्ट भरने चाहिए कमेंट में एकदम, पहले बता दे रहा हूँ मैं। तो भाई फाइनली हमारे रोहित भाई बैठ चुके हैं ट्रैक्टर के ऊपर एंड अब स्टार्ट होने वाला है अपने किंग कोबरा का राउंड मुकाबला। मैदान में किंग कोबरा आ गया मेरे वीरो। सारे भाई वीडियो में बने रहना ऐसे ही। और आगे अभी हमारा स्टार्ट होने वाला है किंग कोबरा का मैच, ठीक है। और भाई शुरुआत में किंग कोबरा ने जो स्पीड पकड़ी है ना भाई, इतनी स्पीड किसी भी ट्रैक्टर ने नहीं पकड़ी यहाँ पर, किसी भी ट्रैक्टर ने। भाई जैसे फाइटर जेट जा रहा हूँ ना रॉकेट की तरफ ट्रैक्टर भागा है, देख लेना आप लोग, सारे भाई खुश हो जाओगे। ये अपना स्टार्ट हो चुका है मुकाबला और ये अपने रोहित देशवाल जी चल चुके हैं ट्रैक्टर के साथ। भाई किंग कोबरा फुल एकदम खींच के चल रहे हो भाई, दिक्कत आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। चलो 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 चलो, एक नंबर चल रहा थी ट्रैक्टर भाई। ऐसा ट्रैक्टर भाई आज तक ना चला भाई किसी का, ठीक है। इस मतलब जो मैच हो रहा है ना टूर्नामेंट, इसमें कोई भी ट्रैक्टर देखो भाई धूल उड़ाता हुआ जा रहा है। आरएक्स भाई, आरएक्स की स्पीड चेक करो भाई। और साथ में हमारे टीम के सारे भाई दौड़ रहे हैं साथ में और वीडियो बना रहे हैं भाई। टीम के स्ट्रगल के लिए भी एक लाइक बनता है मेरे भाइयों। भाई किंग कोबरा की स्पीड देखो भाई, फाइटर जेट जा रहा हो जैसे। भाई देखो रॉकेट की तरफ भाग रहा है अपना किंग कोबरा, कमेंट में भर दो किंग कोबरा। किंग कोबरा की स्पीड देखो मेरे वीरो, किंग कोबरा की स्पीड देखो। किंग कोबरा मैदान में चल रहा मेरे वीरो। मजा आ गया भाई ट्रैक्टर को देख के, कभी एकदम दिल ही खुश हो गया। रोहित भाई की मेहनत बेकार नहीं जा रही है भाई, ट्रैक्टर ने बहुत जोर लगा रहा है, ट्रैक्टर बहुत ज्यादा ही जोर लगा रहा है। यहाँ पर बहुत लोगों के ट्रैक्टर धंस रहे थे, वहाँ पर किंग कोबरा चले जा रहा मेरे वीरो, किंग कोबरा चले जा रहा। भाई साहब क्या फुदक फुदक के चल रहा है, स्पीड देखो अपने किंग कोबरा की मेरे वीरो। किंग कोबरा की स्पीड चेक करो, क्या ही चल रहा है ट्रैक्टर भाई, दिल खुश कर देता कितने, असी तो दिल खुश कर देता सी। निशु देशवाल दा ट्रैक्टर ग्राउंड विच चल रहा मेरे वीरो। भाई यहीं पे आके दिल टूट रहा था, मैं आप लोगों को बोल रहा था ना कि आगे क्या होने वाला है, वीडियो में आप खुद ही देख लेना। यहीं पे आके भाई दिल टूट रहा, ठीक है। भाई पता नहीं ट्रैक्टर में कुछ हो गया, ट्रैक्टर एकदम से धुआं देने लग गया और ट्रैक्टर एकदम से बंद ही हो गया भाई यहाँ पर। भाई सारे भाई देखो भाई दिल ही टूट गया था भाई यहाँ पर भाई। रोहित भाई ने भाई इतनी ज्यादा मेहनत करी और मतलब इस ट्रैक्टर ने फिर से धोखा दे ही दिया यार। पिछली बार आप लोगों को पता ही है कि टर्बो फट गई थी ट्रैक्टर की, इतनी तगड़ी स्पीड पकड़ी थी और टर्बो फट गई थी। इस बार भी इतनी तगड़ी स्पीड पकड़ी ट्रैक्टर ने और टर्बो फट गई। मतलब इस बार टर्बो फटी है वो तो नहीं पता, टर्बो तो शायद नहीं फटी है, पर ट्रैक्टर में कुछ खतरनाक दिक्कत आ गई है भाई, टेक्निकल प्रॉब्लम है भाई। ऐसे तो ट्रैक्टर में आ ही सकते हैं,
क्योंकि एक नॉर्मल से ट्रैक्टर को 200, 250, 50, 150 HP का बनाते हैं तो उसमें मतलब लोड पड़ता है तो कुछ भी सामान टूट ही जाता है भाई। टोचन किंग ग्रुप RX भाई, पर RX ने मतलब मायूस यहाँ पर करा है, ठीक है। यहाँ पर कोई दिक्कत आ गई तो वो ट्रैक्टर की कोई गलती नहीं है भाई, सामान है, टूट जाता है, लोहा है, ठीक है। किसी के भी ट्रैक्टर के साथ कुछ भी हो सकता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। पर भाई जो ट्रैक्टर ने स्पीड पकड़ी है ना, जो रफ्तार पकड़ी है, वो रफ्तार कोई नहीं पकड़ सकता भाई, ऐसी रफ्तार, ठीक है। किंग कोबरा ही पकड़ सकता है वो रफ्तार सिर्फ। और सारे अपने टोचन किंग ग्रुप के मेंबर खड़े हैं यहाँ पर अपने रोहित भाई के गेल, और अपने भाई को फुल सपोर्ट है भाई। भाई ने बहुत अच्छा ट्राई किया है, और ट्रैक्टर अगर ऐसा ही चलता रहता तो मेरा 101% है कि अपना भाई 1 नंबर रैंक पे आने वाला था इस बार। पर वो कहते हैं ना, जब किस्मत ही मारी होती है तो कौन क्या ही कर सकता है मेरे भाई। वरना अपने भाई ने बहुत अच्छा ट्राई किया है, बहुत ही अच्छा खेले है अपने भाई, ठीक है भाई। टोचन किंग ग्रुप मतलब ऐसे ही मतलब नाम नहीं है टोचन किंग ग्रुप का भाई। ट्रैक्टर जैसे चला था ना, पूरी भीड़ सिर्फ ट्रैक्टर को ही देख रही है, वीडियो ही बना रही है, सारे लोगों के फोन बाहर निकल गए। क्योंकि अगर वीडियो पे व्यूज चाहिए तो किंग कोबरा दिखना पड़ेगा, किंग कोबरा। लाइव में वॉचिंग नहीं आती मेरे वीरो, अगर किंग कोबरा नहीं होता तो। किंग कोबरा आया, सारे लोग आ गए किंग कोबरा को देखने के लिए, अपने रोहित भाई के ट्रैक्टर को देखने के लिए। बाकी भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई, जब भी नेक्स्ट प्रो लीग टूर्नामेंट होगा, ठीक है, मुकाबला, तो अपना किंग कोबरा वापस जाएगा। रोहित भाई फिर से ले जाएंगे, मुझे इतना भरोसा है कि जब तक रोहित भाई ट्रॉफी ना लेंगे तब तक अपने रोहित भाई रुकने के नहीं, ठीक है। गुरुजी के छोटे भाई है, वो बहुत जिद्दी है, क्योंकि अपने गुरुजी भी बहुत ज्यादा जिद्दी है, तो आप समझ सकते हो इस हिसाब के कि हमारे रोहित भाई भी कितने ज्यादा जिद्दी है। और सारे भाई कमेंट करके जरूर बताना कि अगर भाई यहाँ पर अपना टोचन किंग होता तो भाई सच बता रहा हूँ ट्रॉली का हुक ही तोड़ना था भाई। वो ट्रैक्टर जो भागता है ना भाई, बिना टर्बो ही वो ट्रैक्टर बहुत तेज भागता है। जब उसमें टर्बो होती है 61 नंबर के, हवा से बातें करता है टोचन किंग, 120 ऐसे ही चला जाता है वो टोचन किंग, ठीक है। टोचन किंग की भाई कोई होड़ नहीं है, टोचन किंग सिर्फ एक ही है, अपना 50-50 जॉन डियर टोचन किंग। और दिलों की धड़कन भाई, दिलों की धड़कन में भी जब 4 सिलेंडर इंजन लग जाएगा उसके बाद मेरे वीरो, उसकी स्पीड RX से भी डबल होने वाली है मेरे वीरो। और जल्द ही उम्मीद करता हूँ कि रोहित भाई यहाँ से जाके दिलों की धड़कन में काम स्टार्ट करेंगे, क्योंकि दिलों की धड़कन को काफी लोग मिस कर रहे हैं और मैं भी काफी ज्यादा मिस कर रहा हूँ। मतलब सारे लोग मिस कर रहे हैं कि स्वराज मैदान में आ जाए वापस, और जल्द ही आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपना किंग कोबरा जैसे चल रहा है ना, वैसे अपना मतलब जो अपना दिलों की धड़कन है वो भी आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी भाई मेरा काम था आप सारे भाइयों को अपडेट करना कि आखिरकार हो क्या रहा है, हमारा किंग कोबरा कहाँ पर चल रहा है, कहाँ पर मैच हो रहा है। तो मैंने आप सारे भाइयों को बताया था, जैसे कि वीडियो बताऊंगा, वीडियो लेके आऊंगा, तो भाई मैं एकदम भाई पूरा एक्यूरेसी के साथ बैठा हूँ भाई आप लोगों के लिए वीडियो लाने के लिए, ठीक है। और पता नहीं भाई मैं कमेंट्री में क्या क्या बोले जा रहा हूँ वो मुझे खुद नहीं पता, बट जून से भाई नए हो सब्सक्राइब कर देना।